हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी। आशा करता हूँ आप सभी बहुत अच्छे हैं। देखिए आज हमारे पास ये होम थिएटर रिपेयर होने के लिए आया है। तो देखिए कुछ इस प्रकार का होम थिएटर रखता है। तो करीब यहाँ पर 6 इंच का एक सबवूफर स्पीकर भी यहाँ पर लगाया गया है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो इसकी वाट की तो जब मैं इसे खोलूँगा तो पता चलेगा कितने वाट का है। और इस प्रकार से इसका ये जो फ्रंट पैनल होता है वो है। तो देखिए यहाँ पर आपको ये जो होता है यहाँ पर टैब लगा दिया है किसी ने। तो यहाँ पर USB कार्ड लगता है, जो पुराने ज़माने का SD कार्ड आता था वो यहाँ पर लगता था, ये बड़ा वाला। और यहाँ पर ये इस प्रकार से इसकी डिस्प्ले है, ये टोन कंट्रोल है, वॉल्यूम का, ये ट्रेवल का, ये बेस का है। तो यहाँ पर ये इसके नॉब होते हैं, ये यहाँ पर गायब है, नहीं है। और इसके बटन कंट्रोल है। ओके, तो इसे मैं फटाफट से खोल लेता हूँ, फिर मैं आपको बताता हूँ। तो इस कैप को तो ये निकला ही था, तो मेरे पास ऐसा ही आया था। तो देखिए इस प्रकार से इसके वायर यहाँ पर निकले हुए हैं। तो यहाँ पर मैं थोड़ी लाइट को बढ़ाता हूँ। तो देखिए इसका ये बोर्ड है, ये वाला। तो मैं यहाँ पर बोर्ड को साइड से रख लेता हूँ, इसे भी साइड से रख लेता हूँ। तो हाँ, अब क्लियर है। तो देखिए यहाँ पर ये इस प्रकार का बोर्ड है। ये बोर्ड यहाँ पर हमारा 1.3 का है, यानी यहाँ इसमें 2 IC लगी हुई है, वो बेस चलाने के लिए होती है। एक हमारी लेफ्ट, एक राइट के लिए यहाँ पर IC यूज की गई है। यहाँ पर 2 4558 की IC यूज की गई हैं, आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, जो कि एक हमारे यहाँ पर सबवूफर के लिए है और एक हमारे यहाँ पर बेस ट्रेवल के लिए यूज की गई। इस प्रकार से यहाँ पर एक 7805 का वर्ल्ड रेगुलेटर यूज किया गया है। यहाँ पर डाइकोड भी लगाए गए हैं 1 एम्पियर के। तो देखिए यहाँ पर ये कैपेसिटर आप नज़र आ रहे हैं, ये वाले, ये कैपेसिटरों को चेंज करना पड़ेगा। फिलहाल हम बिना कैपेसिटर चेंज किए इस IC को चेक कर सकते हैं कि IC सही है या नहीं। ये हम जानेंगे वीडियो में आगे किस प्रकार से चेक करते हैं। तो इस फिलहाल में इसकी ये पावर सप्लाई के वायर निकला हुआ है यहाँ पर, तो हम इसे लगा लेते हैं, फिर इसमें पावर सप्लाई देकर इसके टेस्ट करते हैं क्या प्रॉब्लम है। देखिए फ्रेंड्स, आप यहाँ पर इसका बेस स्पीकर देख पा रहे हैं, कितना हैवी बेस स्पीकर है। इसकी मैग्नेट की बात करें तो मैग्नेट के हिसाब से करीब 40 वाट का स्पीकर होगा। तो इसका जो साइज है वो 6 इंच है, ये 6 इंच में 40 वाट का स्पीकर होगा। इस प्रकार से ये बोर्ड रहा। तो यहाँ पर मेरा सोल्डर आयरन हीट हो रहा है, जब तक मैं इस एम्पलीफायर का आपको रिव्यू करा देता हूँ। तो देखिए यहाँ पर 12012 का 5 एम्पियर का ट्रांसफार्मर लगाया गया है। कितना हैवी ट्रांसफार्मर है आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। लेकिन ये 5 एम्पियर का नहीं, ये 3 एम्पियर का हमारा ट्रांसफार्मर है। लोग बोलते हैं 5 एम्पियर का, लेकिन ये 3 एम्पियर का ट्रांसफार्मर होता है। इस प्रकार से ये हमारा बोर्ड रहा। ये कनेक्टर वगैरह यहाँ पर बाहर निकली हुई है, शायद किसी मैकेनिक ने इसे टेस्ट करने के लिए यहाँ पर जॉइंट किए हैं। तो ये गलत तरीका है। आप यहाँ पर ही जहाँ ये कनेक्टर यहाँ पर वायर करके कनेक्ट, यानी वायर कनेक्ट करके इसे टेस्ट कर सकते हैं। यहाँ पर आपको वायर काटने की ज़रूरत नहीं होती है। देखिए तो यहाँ पर हमने पावर सप्लाई के तीनों वायरों को फिर से सोल्ड कर दिया है यहाँ पर। अब हम इस वूफर यानी होम थिएटर को घुमा लेते हैं, फिर इसमें पावर सप्लाई देकर देखते हैं। घुमाना इसलिए क्योंकि आपको इसका जो फ्रंट पैनल है वो दिख सके। जाते हैं तो ये होम थिएटर का फ्रंट पैनल रहा। अब हम इसकी जो लैक है इसे हम सीरीज लैंप के जरिए इसमें पावर सप्लाई देंगे। तो यहाँ पर मैंने सीरीज लैंप के साथ कनेक्ट किया। तो देखिए सीरीज लैंप के लो, तो देखिए इसका बेस का स्पीकर बोलने लगा है। यहाँ पर ऑक्स मोड पर है, आप यहाँ पर देख सकते हैं ऑक्स मोड। अब मैं इसकी मोड चेंज कर, तो देखिए इसका बेस स्पीकर बिल्कुल ओके, बेस स्पीकर से यहाँ पर साउंड आ रही है। अब हमें करना क्या होगा कि इसे टेस्ट करने के लिए मैं आपको यहाँ पर बताता हूँ क्या तरीका है। तो देखिए यहाँ पर बेस तो क्लियर है, आ रही है। बाद में हम इसमें म्यूजिक चला कर भी देख लेते हैं। तो देखिए जो बेस की IC यहाँ पर ओके हैं। तो देखिए यहाँ पर मैं टच करता हूँ तो आने से पता चल जाता है कि हमारा बेस सही है। ओके, अब हमें क्या करना होगा कि इन दोनों IC को यहाँ पर टेस्ट करना है जो लेफ्ट राइट चैनल के हैं। तो इसके लिए हम एक अनसेसरी यानी अदर स्पीकर ले लेंगे। तो देखिए स्पीकर के वायर हैं, तो इसे मैं पावर सप्लाई से कनेक्ट करता हूँ तो आपको एक साउंड आएगा। तो देखिए यहाँ पर पावर सप्लाई से टच करते हुए आपको एक अलग साउंड आ रहा हो। तो पहले हम इस IC को चेक करते हैं। तो यहाँ पर ये कनेक्टर आप दिख रहे हैं, इन कनेक्टरों पर ये IC से जो भी आउटपुट निकलता है, ऑडियो आउटपुट, वो यहाँ पर आपको देखने को मिलता है। तो आप यहाँ पर देख पा रहे हैं जो बीच वाला है GND है, यहाँ पर इस कनेक्टर का बीच वाला GND है और ये लेफ्ट राइट है। तो पहले हम लेफ्ट को चेक करेंगे, फिर राइट को चेक करेंगे। तो देखिए साथियों, मैंने इस IC से यहाँ पर आप देख सकते हैं जो IC यहाँ पर लगी हुई है, ये वाली, इस IC से मैंने यहाँ पर एक स्पीकर कनेक्ट किया है। तो अब हम इसकी हनिंग को यहाँ पर महसूस करेंगे, यानी हनिंग से हम पता करेंगे कि IC सही है। तो देखिए मैंने जैसे ही इस पॉइंट पर टच करता हूँ तो हमें यहाँ पर साउंड सुनाई देती है। तो यानी हमारी ये IC हमारी सही है। अब हम इस IC को चेक करते हैं। तो ये वायर इस साइड लगा हुआ है, अब हम इसे इस साइड लगाएंगे।
तो देखिए साथी अब इस साइड यानी इस आईसी पर हमने स्पीकर खुलवाया, हम यहाँ पर हनिंग चेक करेंगे। तो देखिए यहाँ पर कोई भी हनिंग नहीं आ रही है, यानी हमारा ये जो है ये हमारी आईसी यहाँ पर ये ख़राब है। तो पहले सबसे पहले हम यहाँ पर सारे कनेक्टर को निकाल देंगे, केवल पावर सप्लाई के बाद इस बोर्ड में लगे रहने। तो अब आपको एक डिजिटल मल्टीमीटर की रिक्वायरमेंट होगी और आईसी में हमें चेक करना है कि पावर सप्लाई आ रही है कि नहीं। तो देखिए यहाँ पर जो 3 आईसी लगी हुई हैं वो तो यहाँ पर सही है, जो चौथी आईसी वो हमारी यहाँ पर ये वाली आईसी ख़राब है। तो आईसी की पिन डिटेल यदि आपको आती है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं आती है तो मैं आपको बता देता हूँ। देखिए ऐसा आईसी की पहली नंबर पिन हमारे यहाँ पर नॉन इन्वर्टिंग इनपुट होती है, दूसरी नंबर हमारे यहाँ पर इन्वर्टिंग इनपुट होती है, तीसरी नंबर माइनस होती है, चौथी नंबर हमारी आउटपुट होती है, पांचवी पिन हमारी यहाँ पर प्लस पॉजिटिव सप्लाई होती है। तो इस प्रकार से इसकी पिन होती हैं। तो पहले हमें इसकी जो पिन आप यहाँ पर देख पा रहे हैं 1 नंबर पिन ये है, तो ये इस प्रकार से ये हमारी यहाँ पर आउटपुट वाली पिन ये रही, आउटपुट वाली पिन ये रही, पावर सप्लाई वाली पिन एक ये रही और एक ये रही। तो यहाँ पर ये 13 वोल्ट आ रहे हैं। तो यहाँ पर मैं एक बार GND से वोल्टेज चेक करता हूँ। तो देखिए यहाँ पर 21 वोल्ट आ रहे हैं। GND यहाँ पर देखिए 19 वोल्ट पॉजिटिव में आ रहे हैं यहाँ पर, और इस पिन पर हमें नेगेटिव में 17 वोल्ट देखने को मिल रही है। तो सही है, वोल्टेज तो आ रहा है। ये हमारी यहाँ पर आईसी खराब है, तो हम इस आईसी को यहाँ पर चेंज कर देंगे। तो यहाँ पर जो आईसी लगी हुई है वो मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ। तो देखिए यहाँ पर जो आईसी लगी हुई है वो यहाँ पर शायद आपको दिख रही होगी, मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। तो देखिए मेरे हिसाब से आपको यहाँ पर आईसी का नंबर दिख गया होगा। यहाँ पर जो आईसी लगी हुई है TDA 2030 की यहाँ पर आईसी लगी हुई है। और देखिए जो हमें यहाँ पर आईसी डालने वाले हैं इसमें, वो यहाँ पर इसका नंबर आप देख लीजिएगा, ये UTC 2030 आईसी है। तो ये भी यहाँ पर चल जाएगी, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं। तो हम इसी आईसी को यहाँ पर डालने वाले हैं। तो फिलहाल में हम अपनी असेंबली मशीन को ऑन करते हैं और इस आईसी को रिमूव करते हैं। तो देखिए साथ ही यहाँ पर मैंने आईसी को रिमूव कर दिया है। यहाँ पर मैंने 2 वायर कनेक्ट किए, क्योंकि यहाँ पर ये आपस शॉर्ट हो रहे थे, जिस कारण से मुझे ये वायर अलग से यहाँ पर लाने पड़ी। तो देखिए अब अच्छे से काम करने लगी। मैं आपको इसकी हनिंग सुनाता हूँ। तो देखिए यहाँ पर मैंने इस स्पीकर पर हनिंग बिल्कुल भी नहीं आ रही थी, यानी इस पॉइंट पर, इस साइड के पे अब यहाँ पर हनिंग आने लगी है। देखिए अब हम इसमें सारे कनेक्टर देखते हैं लगा कर कि इस पर साउंड आती है कि नहीं। तो देखिए ये 3 वाला कनेक्टर है वो यहाँ पर लगता है इस प्रकार से। देखिए ये 3 वाला कनेक्टर, ये हमारा सबवूफर का कनेक्टर है जो कि हमारे यहाँ पर कनेक्ट होता है। तो देखिए सबवूफर से आवाज़ आई, ये सबवूफर इनपुट होता है जो कि 4440 आईसी में जाता है। तो इसे भी हम यहाँ पर लगा देते हैं। और देखिए ये 5 वोल्ट की पिन है, तो हम इसे यहाँ पर लगा देते हैं जैसे ब्लूटूथ मॉड्यूल हमारा ऑन हो सके। तो देखिए ब्लूटूथ ऑन हुआ। तो देखिए अभी आपने देखा कि यहाँ पर जो केवल बेस स्पीकर से साउंड आ रही है, जो हमने अलग से लेफ्ट राइट चैनल पर स्पीकर कनेक्ट किया था वहाँ पर कोई भी साउंड सुनाई नहीं दी। तो देखिए ये वायर आ रहे हैं यहाँ पर, इनमें प्रॉब्लम हो सकती है ये वायर। तो हम आगे का पैनल भी हमें खोल कर देखना पड़ेगा कि ये वायर हमारे सही है या फिर नहीं। तो हम फटाफट से इसका आगे का पैनल भी देख लेते हैं। अदरवाइज़ ये वायर सही होती तो यहाँ पर हमें साउंड सुनानी चाहिए जो हमने अलग से स्पीकर लगाया है। तो देखिए साथ में आप यहाँ पर देख पा रहे हैं कि ये 3 वायर आप देख पा रहे हैं, ये जो पीछे निकले थे ये हमारे यहाँ पर ऑक्स के हैं। तो यहाँ पर आपको मैं दिखाने की कोशिश करता हूँ। तो देखिए ये 3 वायर ये रहे जो कि ऑक्स के थे। तो देखिए यहाँ पर भी ये निकले हुए हैं। और देखिए ये 2 वायर हैं जो कि हमारे यहाँ पर सबवूफर के लिए गए हैं। तो देखिए यहाँ पर ये 2 वायर ये रहे, ये वाले, ये हमारे सबवूफर के 2 वायर हैं जो कि स्पीकर से कनेक्ट हैं। और ये 3 वायर आप यहाँ पर देख सकते हैं, 3 वायर ये रहे, वो 3 वायर ये वाले। और ये हमारे यहाँ पर FM का है, एंटीना का है। और देखिए जो 2 वायर आए थे अलग से पावर सप्लाई के लिए, तो देखिए एक ये रहा और एक मैं आपको बताता हूँ।
तो देखिए हम मल्टीमीटर से इसे चेक करके देख लेते हैं कौन सा वायर कौन सा है। एक्चुअली प्रॉब्लम क्या है कि आप ये कनेक्टर देख पाए, इस कनेक्टर में जो ऑडियो सुनने आता है इस बोर्ड के लिए यानी आईसी के लिए वो यहाँ पर आ नहीं रहा। तो देखिए 3 वायर ये रहे, तो देखिए ब्राउन वायर हमारा ये रहा इस कनेक्टर का ब्राउन वायर ये रहा, रेड वायर हमारा ये रहा, ब्लैक वायर ये है। तो अब हमें यहाँ पर चेक करना है कि यहाँ पर सिग्नल क्यों नहीं आ रहा है। तो पहले हम यहाँ पर इस बोर्ड से ये देखते हैं कि सिग्नल कहाँ से निकलता है। यहाँ पर ये सर्किट लगा हुआ है, आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, एक्चुअली ये गैंग बूस्टर सर्किट है यहाँ पर लगाया गया है। तो जो कि यहाँ पर जो ऑडियो सुनने निकलता है इसे ये थोड़ा बढ़ा देता है, जैसे कि हमें यहाँ पर लाउडली साउंड सुनाई देती है। तो देखिए साथ ही यहाँ पर प्रॉब्लम क्या आती है, तो देखिए एक्चुअली ये वायर आप रेड वाला वायर दिख रहे हैं, ये एक्चुअली किसी ने जीएनडी के साथ इसे कनेक्ट कर दिया, जबकि ये कनेक्ट होना चाहिए था हमारा राइट चैनल के साथ, क्योंकि लेफ्ट का वायर ये रहा और ये कनेक्ट होना चाहिए था हमारा यहाँ पर राइट चैनल के साथ। तो ये वायर यहाँ पर कनेक्ट, इस पॉइंट पर आप देख रहे हैं ये वाला पॉइंट, इस पॉइंट पर कनेक्ट होना चाहिए था, लेकिन ये पॉइंट ये यहाँ पर आप देख पा रहे हैं ये माइनस है, ब्लैक वायर यहाँ पर कनेक्ट है, यहाँ से ये प्रिंट आया हुआ है और यहाँ पर ये जीएनडी है और ये वायर यहाँ पर कनेक्ट है। तो ये एक्चुअली ये वायर यहाँ से नहीं यहाँ पर कनेक्ट होना चाहिए था, तो हम यहाँ पर कनेक्ट करके देख लेते हैं। साथ ही जो वायर यहाँ पर कनेक्ट था इस पॉइंट के साथ उसे मैंने यहाँ पर कनेक्ट कर दिया। अब हम यहाँ पर इसके बैक पैनल के कनेक्शन वगैरह कर लेते हैं, फिर इसमें पावर सप्लाई देकर देखते हैं। यहाँ पर मैंने इस कनेक्टर को लगा दिया, अब हम इसमें पावर सप्लाई देखते हैं और देखते हैं स्पीकर से साउंड आती है या फिर नहीं। तो देखिए आपने देखा कि किस प्रकार से यहाँ पर साउंड आ रही। तो देखिए आपको यहाँ पर कन्फ्यूजन होगी कि बेस स्पीकर से साउंड आ रही, तो मैं यहाँ पर बेस स्पीकर को निकाल देता हूँ। तो देखिए सबवूफर का वायर है तो मैंने इसे निकाल दिया। अब मैं इसे ऑन करके ऑफ करता हूँ तो आपको यहाँ पर साउंड आएगी। The Bluetooth device is ready to pair. तो देखिए इस प्रकार से हमारा यहाँ पर ये सही हो चुका है। तो देखिए यहाँ पर हमने जो आईसी यहाँ पर चेंज की थी इस आईसी की साउंड सुनी, अब मैं जो आईसी यहाँ पर सही थी उसकी भी साउंड यहाँ पर सुना देता हूँ। तो उसके लिए क्या करना होगा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं एक कनेक्टर पे हमने वायर लगाए थे, इस कनेक्टर पर इस पॉइंट पर। तो इस वायर को मैं इस साइड लगा देता हूँ, इस वायर को मैंने उस साइड लगा दिया। अब हम इसमें पावर कट करके ऑन करते हैं इसे। The Bluetooth device is ready to pair. तो देखिए इसके दोनों चैनल सही हो गए, बेस भी सही हो गया, सब कुछ इसका सब ऊपर का सही हो चुका है। केवल अब इसे हमें टाइट करना है इस लकड़ी पर और इससे हम जड़ कर इसकी टेस्टिंग आपको कराकर बताते हैं। Sorry, it's DJ.